Hello students, hope you to be fit and fine. I welcome you in the 11th class of political science with the topic Election Commission and its functions. As you have seen that in election days the parties are doing campaigning, and sometimes you see in the newspapers that recall will be conducted in many districts, many states, and sometimes you find that the followers of the different political parties came in your area for preparing the electoral list. Have you ever thought that who is doing manage all these things? Who is doing administer all these things? Who is responsible for all these things? Yes, today I will tell you, this is only Election Commission who is doing all these works, who is doing all these plans. Now let us see what is Election Commission. In our constitution, it is given under Article 324. Actually, it is an constitutional autonomous body responsible for administering election processes in India at national, state and district level. It means that this body sees all the election processes at national, state and district levels. So now let us see what are the functions of this constitutional body. First is delimitation of constituencies. It means निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन करना. हमारे संसद के अंदर ये व्यवस्था की गई है कि जनगणना के आधार पर प्रत्येक 10 वर्ष बाद सभी निर्वाचन क्षेत्रों का सीमांकन किया जाएगा और इस कार्य को जो है परिसीमन आयोग करता है, जिसका अध्यक्ष जो है मुख्य चुनाव आयुक्त होता है. सेकंड फंक्शन इज टू प्रिपेयर इलेक्ट्रॉल रोल्स. इसका अर्थ होता है मतदाता सूची तैयार करना. स्टूडेंट्स, यू नो वेरी वेल our election process is based on the universal franchise act, sarvabhaumik vyask matadhikar. You know very well what is universal franchise. Under this, a person who is of 18 years or more than 18 years can vote. So in this process, Election Commission prepares a list of the candidates persons who can vote, and it also reforms in that list. हर चुनाव से पहले, चाहे वो विधानसभा का हो चाहे वो लोकसभा का हो, Election Commission मतदाता सूची को तैयार करता है और उसमें संशोधन भी करता है. नेक्स्ट इज टू रिकॉग्नाइज पॉलिटिकल पार्टीज. इट आल्सो गिव्स रिकॉग्निशन टू द पॉलिटिकल पार्टीज. यू नो इंडिया इज ए मल्टी पार्टी कंट्री. हियर मेनी पार्टीज आर फाउंड, नेशनल और रीजनल. इट गिव्स रिकॉग्निशन टू ऑल द पार्टीज. एज यू नो देर आर 6 नेशनल पार्टीज and other regional parties. National parties like Bhajpa, Congress, Bahujan, Samajwadi Party, etc. Next is to allot symbols. Now you know very well, every political parties have a symbol. And who grant these symbols? These are granted by the Election Commission. And
It gives the recognition of the particular party. We can recognize which party this by the symbol. So this work is done also by the election commission. Next is code of conduct, Achar Sanhita. Code of conduct is also installed by the election commission so that there will be fair and unbiased election. आपको पता है कई बार जो है चुनाव के समय एक दल दूसरे दल को हराने के लिए अनफेयर मीन्स यूज करता है, अनुचित तरीके अपनाता है. इसके लिए वह धन का दुरुपयोग कर सकता है, आपराधिक तत्वों का इस्तेमाल कर सकता है. तो इन सब चीजों को रोकने के लिए कोड ऑफ कंडक्ट लागू किया जाता है, जिसको केंद्र सरकार, राज्य सरकार और सभी दलों को मानना पड़ता है. इसके अंतर्गत कोई एक दल दूसरे दल की सभा को भंग नहीं कर सकता है और ना ही किसी अनुचित तरीकों का इस्तेमाल कर सकता है जिससे दूसरे दल को हानि पहुंचे. इन सब का ध्यान इलेक्शन कमीशन करता है. नेक्स्ट इज टू डिक्लेयर इलेक्शन डेट, चुनाव तिथि की घोषणा करना. चुनाव तिथि की घोषणा भी चुनाव आयोग द्वारा की जाती है. यह तिथि निश्चित की जाती है, लेकिन चुनाव आयोग के पास यह अधिकार होता है, अगर वो चाहे तो चुनाव तिथि में परिवर्तन ला सकता है. अगर उसे लगता है कि किसी चुनाव के निर्वाचन क्षेत्र में कुछ गड़बड़ी पाई गई है या फिर आपराधिक तत्वों का इस्तेमाल किया गया है, तो उसके पास ये पूरा अधिकार होता है कि वह वहां पर चुनाव रद्द करवा सकता है. इस प्रकार हमने देखा कि चुनाव तिथि की घोषणा के साथ साथ अंतिम परिणाम तक घोषणा करना, उम्मीदवारों का नामांकन भरना, नामांकन तिथि निश्चित करना, नामांकन रद्द करना, सभी पार्टियों को चुनाव चिन्ह प्रदान करना, सभी पार्टियों को मान्यता प्रदान करना, आचार संहिता लगाना और चुनाव संबंधी सारी घोषणाएं करना, ये सारा कार्य इलेक्शन कमीशन के द्वारा किया जाता है. तो इस प्रकार आज हमें पता चला कि चुनाव आयोग जो है चुनाव में कितनी बड़ी भूमिका निभाता है. यह एक स्वतंत्र और निष्पक्ष संस्था है और इसका पालन, इसके नियमों का पालन, इसकी घोषणाओं का पालन सभी को करना होता है जो भी चुनाव में भाग लेते हैं. इस प्रकार आज हमने चुनाव कमीशन के कार्य को जाना. आगे हम देखेंगे कि चुनाव आयुक्त के सामने कुछ चुनौतियां हैं, वो चुनौतियां क्या हैं, व्हाट आर दैट चैलेंजेस, वी विल डील इन द नेक्स्ट क्लास. टिल देन गुड बाय, बी हैप्पी, थैंक यू.